दोस्तों 24 आवर्स से एक न्यूज़ सर्कुलेट हो रही है पूरी जगह पे। तो ये पूरी तरह से वेरीफाई करके मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सेबी ने जी बिजनेस के जो गेस्ट है, जो एक्सपर्ट के नाम पे आपको शेयर्स लेने की सलाह देते, उस मिनिमम 10 से 15 लोगों को सेबी ने 7.1 करोड़ का जुर्माना लगाया। बेसिकली ये अपडेट है, ये देख सकते हो। Full gain that the were trading opposite position in market in advisor on air। ये देख सकते हैं, पूरा आर्टिकल उसी संबंधी है। तो दोस्तों ये 15 लोग हैं जिनके नाम है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ये अदर कैटेगरी के देख सकते हैं, ये पूरा आर्टिकल है उसी संबंधी। तो ये पूरा पढ़ लीजिए। और मैंने आपको इससे पहले भी सलाह दी कि स्टडी खुद का रखिए, किसी की बातों में आके शेयर परचेज मत कीजिए। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ